हाँ? अरे भाई थोड़ी जगह बनाओ, दूसरों के लिए भी रास्ता छोड़ दो। क्या यहाँ कोई सुकून से बैठने देगा? दिन रात काम कर करके थक गया हूँ। तकलीफ क्या, ये माजरत भाईजान, लेकिन फिर भी मुझे जाना होगा। नहीं, कोई और रास्ता ढूंढो। मैं ये बात 1000 दफा बोल चुका हूँ। जाओ, अब मुझे सोने दो, मैं आराम कर रहा हूँ। क्या रे, तुम लोगों ने क्या लगा रखा है ये? शराफत से अपना काम करो और मुझे जाने दो। देखो भाई, अब तुम बिला वजह का मसला खड़ा कर रहे हो। खुद हुआ, अब मुझे जाने दो। नहीं, अब मैं नहीं हटूंगा। अरे भाई झगड़ा फसाद बंद करो और मुझे सोने दो। ए भाई, तू कहाँ से टपक पड़ा? ये सब मेरा मसला नहीं है, कहीं और जाके उधम मचाओ। मैं यहाँ सोने की कोशिश कर रहा हूँ। ए भाई देख के। वाह वाह, क्या मसाज मिल रहा है। तुम लोग लड़ते रहो, मैं तो चला सोने। खराटे ही मारते रहते हैं जब देखो, क्या मुसीबत है।